तो है गाइस, कैसे हो आप सब। वेलकम टू चिराग चौधरी चैनल। मेरा नाम है चिराग। और भाई आज जो है अपनी ओला की एक बात बता दूं मैं। इसमें इसके जो साइड इफेक्ट है बारिश में और किसी भी व्हीकल के, तो वो अब सामने आने आने लग गए हैं। तो यहाँ पे जो साइड इफेक्ट आया है वो अभी शायद ये आया है, तो इसको हम ओपन करेंगे। और उसके ओपन करने के बाद यहाँ पे देखो, मैं आपको चला के दिखाऊंगा कैसी आवाज़ ये निकालती है फिलहाल। तो मैं अभी इसको चला के आपको दिखाऊंगा। तो गाइस अब देखना आप। तो गाइस भाई देख लिया आपने क्या आवाज आ रही है इसमें। ऐसा लग रहा है जैसे कुछ टूट गया होगा। तो अब देखता हूँ भाई किस तरीके से ये रिजॉल्व होगा। वैसे एजेंट सर्विस सेंटर जाने का इसमें कोई बड़ा मुद्दा नहीं है, क्योंकि अपनी स्कूटर जो है भाई लगभग 2.5-3 महीने से कंटिन्यू भीग के जाता है। कोई डेली रनिंग है इसकी। और ये जो है 2.5 महीने से कंटिन्यू भीग रहा है भाई। और एक बार तो मैंने इसको पानी में काफी उतार दिया था, तो शायद ऐसा हो सकता है वहां थोड़ा बहुत पानी चला गया हो, जिस वजह से जिसकी ऑयलिंग है वो ऑयलिंग खत्म हो गई हो। तो उसको ओपन करेंगे और उसको ओपन करने के बाद चेक करेंगे कि असल में जो है माजरा क्या है, फॉल्ट जो है क्या है। दिखाइए एक बार पैच दिखा मुझे। भाई बिल्कुल सूखे पड़े हैं देखो। ये होता है भाई वो। ठीक है, ये बिल्कुल सूखे पड़े। तो ये डाल लेंगे, ले पकड़। अब फिर देखेंगे आवाज आती है नहीं आती है। आपके पास ही भाई अगर हो तो इस तरीके से इसमें थोड़ा सा ग्रीस भर दो, ऐसे पैच चढ़ा दो, तो आवाज नहीं आएगी बिल्कुल भी। तो भाई यहाँ पे देखो ग्रीस करा दिया। अब इसे चलाओगे और फिर उसके बाद देखेंगे रेस्पॉन्स कैसा आता है। वो खूब टाइट चढ़ा दिया भाई। ओए, तो भाई साहब बिल्कुल आवाज खत्म। आपने देखा होगा, लाइव देख लिया होगा। तो वैसे आपने भाई देख लिया होगा, जो आवाज थी बिल्कुल खत्म हो चुकी है। तो यही एक फॉल्ट था। अगर आपके में भाई ऐसी कोई प्रॉब्लम आ जाए तो आप ना कि सर्विस सेंटर जाके से घर पे ही रिपेयर कर लो। कुछ नहीं करना है। 10 नंबर की एल की आए, ये शायद भाई ज्यादा नहीं करा, 10 नंबर की एल की आएगी। और उससे जो है यहाँ पे से खोल के इसमें ग्रीस भर के इसे बंद कर देना अच्छे से। तो वो जो आवाज भाग जाएगी बिल्कुल। जो ये पैच थे ना भाई सूखे पड़े थे बिल्कुल। शायद थोड़ा बहुत पानी चला गया और धीरे चलती रही तो उससे पता नहीं क्या हुआ, कैसे सूखे कैसे निकले। लेकिन अभी ये प्रॉब्लम जो है बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।